अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं आपके सामने एक ऐसा बेहतरीन नुस्ख़ा आयुर्वेदिक बताने जा रहा हूँ। आप इसको गौर से सुने, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। ये है रोगन बादाम तेल, और ये है जिसको हम कैस्टर ऑयल कहते हैं, एरंडल तेल। ये दोनों तेलों को हमें 4-4 चम्मच मिक्स करना है और रोज़ रात में आधा गिलास दूध के साथ इसको सेवन करें, इसका इस्तेमाल करें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सीने में जो कफ़ है, खांसी है, बलगम है, ये तमाम चीज़ों को ये तुरंत दूर करता है। आप एक मरतबा ज़रूर इसको आज़माएँ। अस्सलामु अलैकुम।